हाँ चाचा, बादल तो छाया हुआ है, बिजलियों कड़क रहा है, पर पानी का एक बूंद नहीं गिरा है। इन्हें ये तो हाँ रख रहे हैं। अरे अब क्या हो गया? एकदम जान देने का विचार है का? जानते नहीं है, पेड़ पर बिजली गिरने का खतरा सबसे ज्यादा रहता है और ऊपर से मोबाइलों से बतिया रहे हैं। वो तो ऐ मंटुआ, तुम्हारे लिए अलग से बुलेटिन चलाना पड़ेगा। बिजली कड़कने का आवाज नहीं सुनाई दे रहा है? जाओ अपन घरे। आपको चलिए। वर्षा और वज्रपात होने की आशंका होने पर किसी पेड़ के नीचे खड़े ना हो, बिजली के खंभों के नजदीक ना जाएं और यदि खुले में हैं तो जमीन पर एड़ियां सटाकर उकड़ू होकर बैठ जाएं।